الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستبشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وحبيبه وأمينه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركها على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله فاتقوا الله عباد الله يرحمكم الله واعلموا أن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة في أمر الله ضلالة وكل ضلالة في النار وما قل وكفى خير مما كثر وألهى وما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال جل سبحانه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال جل سبحانه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال جل سبحانه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا وعن عبد الله ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تسافر المرأة إلا مع ذي محرم ولا يدخل رجل عليها إلا ومحرم معها فقال رجل يا رسول الله صلى الله عليه وسلم أريد أن أخرج في جيش كذا وكذا وتريد امرأتي الحج فقال عليه الصلاة والسلام أخرج معها رواه البخاري محترم حاضرين بزرگان دين ملت کے بہی خواہ نوجوان ساتھیوں مومنہ ماؤں اور بہنوں سب سے پہلے ہر قسم کی تعریف و توصیف بڑائی بزرگی کبریائی عظمت و جلال حمد و ثناء اور شکر و سپاس ہوں اس اللہ عظیم وحدہ لا شریک احد و صمد کے لیے جس نے ہمیں حلال و حرام حق و باطل صحیح غلط سچ اور جھوٹ اچھے اور برے میں تمیز کرنے کی عظیم صلاحیت عطا فرمائی ربنا لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد اذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا بعد ازاں انگنت درود و سلام ہو نبیوں کے سردار سید الاولین والآخرین امام الانبیاء والاتقیاء والاولیاء والشہداء والصلحاء والمرسلین محمد عربی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کہ بڑا بخیل ہے وہ شخص جس کے سامنے نبی کائنات کا نام آئے اور اس کی زبان پر صلی اللہ علیہ وسلم بھی جاری نہ ہو سکے اللہم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد تحميد و تسليم اور حمد و صلاة کے بعد یہ دور فتنوں کا دور ہے اور ایک بڑا فتنہ مسلم لڑکیوں کا غیر مسلم مردوں کے ساتھ بھاگ جانا ہے جو سروے ہمارے سامنے آ رہے ہیں وہ پوری امت کے لیے ڈرانے والے ہیں افراد امت کا سر مارے شرم کے جھکا دینے کے لیے کافی ہے روزانہ ہزاروں کی تعداد میں مسلم لڑکیاں اسلام سے متنفر ہو کر دوسرے مذاہب کو قبول کر رہی ہیں ہزار اگر آپ نہ بھی مانیں روزانہ سینکڑوں بچیاں اسلام چھوڑ کر دوسرے مذاہب میں داخل ہو رہی ہیں دوسرے مردوں کے ساتھ بھاگ کر نکاح کر رہی ہیں
ये मुसलमानों का सबसे बड़ा फेलियर है, सबसे बड़ी नाकामी है। ऐसा क्यों हुआ? इसमें हमारी कहां कोताही रह गई? किताबों की कसरत है, उलमा की कसरत है, मसाजिद की कसरत है, वसाइल इल्म बढ़ गए हैं, मगर वजह क्या है कि पहले के मुकाबले में अब मुसलमान जो मुर्तद हो रहे हैं, खास तौर से मुस्लिम लड़कियां जो इस्लाम छोड़कर दूसरे मजाहिब को कबूल कर रही हैं, उनकी तादाद क्यों बढ़ गई है? वजह क्या है? कहां नाकामी है? इस मसले पर सोचना मौजूदा दौर के हर गयूर मुसलमान की जिम्मेदारी है। यूं तो हर जमाने में फितनों की बुनियाद औरतें ही रही हैं। देखिए, आदम अलैहिस्सलाम और हजरत हव्वा को अल्लाह ने कहा था कि जन्नत के इस दरख्त के करीब मत जाना, शैतान ने वरगलाया, फदल्लाहुमा बिगुरूर फलम्मा दाका शजरा बदत लहुमा सौआतुहुमा वतफिका यक्सिफानि अलैहिमा मिन वरक़िल जन्ना। अल्लाह ने फरमाया कि मना किया था अल्लाह ने आदम और हव्वा को, ये दरख्त के करीब मत जाना, मगर शैतान ने धोखा दिया, कहा ये तुम खा लोगे तो जन्नत की जिंदगी हमेशा तुम पर वाजिब हो जाएगी। पहले आदम के पास आया, आदम नहीं माने तो वही काम करवाने के लिए हव्वा के पास गया। हजरत हव्वा ने आदम को कहा कि आखिर बात क्या है, इससे हमें रोका गया है, और बिल आखिर वही हुआ जो अल्लाह ने तकदीर में लिखा था। आदम और हव्वा से गलती हो गई और उन्होंने जन्नत का वो शजर ममनुआ, मना किया हुआ फल खा लिया, जन्नत के लिबास उतार लिए गए और फिर जन्नत से जमीन की तरफ भेज दिया गया। जब कोई काम शैतान मर्दों से नहीं ले पाता तो औरतों के पास आकर मर्दों को मजबूर करता है। इसकी शुरुआत जन्नत ही से हो गई थी, आदम और हव्वा ही से हो गई थी। जब दुनिया में आबाद हुए तो रूए जमीन का सबसे पहला कत्ल एक खातून की वजह से हुआ। काबिल ने हाबील को एक खातून ही की वजह से मारा। फतवअत लहु नफ्सुहु क़त्ल अखीहि फ़क़तला फ़अस्बहा मिनल ख़ासिरीन। उसके नफ्स ने उसको उभारा कि अपने भाई की जान ही ले ले, एक लड़की के खातिर, एक औरत की खातिर। रूए जमीन का सबसे पहला मर्डर, एक भाई ने अपने ही भाई की जान ले ली। और आगे बढ़े, यूसुफ अलैहिस्सलाम को देखें, रूए जमीन पर मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अंबिया कराम में यूसुफ अलैहिस्सलाम जैसी पाकबाज हस्ती जमीन पर नहीं आई। अल्लाह ने दुनिया की आधी खूबसूरती अता कर दी, मगर यूसुफ नजर उठाकर किसी खातून को नहीं देखते थे। ऐसे यूसुफ को अल्लाह ने एक खातून के जरिए आजमाया। खातून ने इल्जाम लगा दिया और यूसुफ अलैहिस्सलाम 9 साल से ज्यादा कैद की सऊबतें बर्दाश्त करते रहे। यूसुफ अलैहिस्सलाम को कैद में इजाफा हुआ एक खातून की वजह से। हालांकि बाद में भरी सल्तन भरे मजमे में, ऐवान में उस औरत ने अपने जुर्म को कबूल कर लिया, मगर जो खोना था वो तो खो चुके थे एक खातून की वजह से। देखिए, इस उम्मत से पहले रूए जमीन की सबसे अफजल उम्मत बनी इसराइल थी, अफजलुल आलमीन अल्लाह ने उन्हें कहा था। लेकिन देखिए, रसूल अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन अव्वल फितनत बनी इसराइल कानत फिन्निसा। बनी इसराइल का सबसे बड़ा फितना, सबसे पहला फितना जो रोनमा हुआ, वो एक औरत के साथ जिना करने की वजह से हुआ, औरत ही के जरिए से हुआ। यानी औरतें हर जमाने में फितनों का मुहर्रिक रही है, फितनों की बुनियाद रही है। बड़ी बड़ी कौमें जमीन पर अल्लाह की नजर में जलील और रुस्वा हो गई खवातीन ही की वजह से, औरतों ही की वजह से। आज हर शोबे हाय जिंदगी में, हर प्लेटफॉर्म पर, मीडिया के हर चैनल में, बल्कि समाज के हर मोड़ पर आपको खातून ही फितने का महवर और मरकज मिलेंगी। ये जमाने कदीम से चला आया है, इसी वजह से कौमों की नज़र में औरतों की इज्जत कम रही। कहीं पर मिस्र में औरतों को रमज़े शैतान कहा जाता था, कहीं पर नहुसत की अलामत कहा जाता था, कहीं पर पनेडोरा नाम से पुकारा जाता था कि अगर खातून की शक्ल देख ली तो दिन खराब जाएगा, नहुसत की अलामत समझा जाता था। यहाँ तक के
इस मुल्क में जहां हम रहते हैं यहां सती की रस्म आम थी। अगर कोई आदमी मर जाता तो उसकी बेवा को जीने का हक नहीं था, उसे जिंदा अपने पति की चिता में जला दिया जाता, नजरे आतिश कर दिया जाता। बाद में लोगों ने आवाजें उठाई, तहरीकें जन्म लेती रही, तो फिर यह हुआ कि अब उसे जलाया तो नहीं जाता मगर जिंदगी भर उसे सफेद साड़ी पहनकर बहुत सारे जेब व जीनत से दूर कर दिया जाता है, सफेद लिबास पहनने पर मजबूर किया जाता है। आज भी बेवा को, विधवा को उस नजर से देखा जाता है जिसमें नहुसत पाई जाती है। अरबों में क्या हाल था, अल्लाह ने उसका नक्शा खींचा है। फरमाया, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, वइज़ा बुशरा अहदुहुम बिल उन्सा वल्ला वजहुहु मुस्वद्दन वहुव कज़ीम यतबारा मिनल क़ौमि मिन सूइ मा बुशरा बिह अयुमसिकुहु अला हूनिन अम यदुस्सुहु फित तुराब अला सा मा यहकुमून। जब भी अरबों का मिजाज अल्लाह ने बयान किया, जब भी उनमें से किसी को बशारत दी जाती कि खुश हो जा तेरे यहां लड़की पैदा हुई है, तो मारे गम और गुस्से के बाप का चेहरा काला पड़ जाता। यतबारा मिनल क़ौमि मिन सूइ मा बुशरा बिह, वो लोगों से छिपा फिरता, लोगों का सामना नहीं करता, समाज में उसको गैरत होती, आर होती, मेरे यहां बेटी पैदा हुई है, बेटी का बाप, लोगों का सामना मैं कैसे कर सकता हूं। यतबारा मिनल क़ौमि मिन सूइ मा बुशरा बिह अयुमसिकुहु अला हूनिन अम यदुस्सुहु फित तुराब, वो ये सोचता कि मैं इस जिल्लत को बर्दाश्त करूं या फिर इसको मिट्टी में छुपा दूं। अला सा मा यहकुमून, कितना बुरा वो फैसला करते थे। एक बाप, जालिम बाप, इमाम बगावी और दीगर मुहद्दिसीन ने तफसील बयान की है कि जालिम बाप अपनी बीवी से अपनी नन्नी फूल सी बच्ची को खींच कर ले जाता और एक गढ़े में धक्का देकर मिट्टी डाल देता, उसकी मासूम सी बच्ची को अपने बाप के कपड़ों पर उड़ने वाली मिट्टी की फिक्र तो होती मगर इस जालिम को अपनी नन्नी सी बच्ची की जान की कोई फिक्र नहीं होती। ये जलाल मुबीन अल्लाह ने कहा, व इन कानू मिन कब्ल लफी जलाल मुबीन, इस्लाम आने से पहले वो खुली हुई गुमराही में मुब्तला थे। आज मुसलमान इल्म आने के बाद, इस्लाम आने के बाद भी कहीं ना कहीं गुमराही का शिकार हैं। लड़की की पैदाइश पर मुंह बिसोर लेते हैं, सास बहू के साथ बुरा सलूक करने लगती है, शौहर का अपनी बीवी के साथ सलूक बदल जाता है, मिजाज में तलखियां आ जाती है। बाज लोगों के बारे में सुना गया कि उन्होंने ये इल्जाम आयद किया कि शुक्र मनाओ कि हमने ये बच्ची कबूल कर ली है, हमें तो लड़के की तमन्ना थी। इसमें बच्ची की मां का कोई कसूर नहीं होता। सोनोग्राफी के जरिए और बहुत सारे जराए से बच्चियों को मार देने की रिवायत आज भी किसी ना किसी शक्ल में जिंदा है। मादी वसाइल की बुनियाद पर अंदाज बदल गया है मगर वो सोच जड़ से खत्म नहीं हुई है। अल्लाह ने सख्त पाबंदी आयत की है, वला तक्तुलू औलादकुम मिन इमलाक नहनु नरज़ुकुकुम व इय्याहुम इन क़त्लहुम काना ख़तअन कबीरा, तुम अपने बच्चों को मोहताजगी के डर से कत्ल मत करो, तुमको अगर हम खिलाते हैं तो उनको भी हम ही खिलाएंगे। इन क़त्लहुम काना ख़तअन कबीरा, बच्चों को मार देने में चाहे किसी को पता चले ना चले, सिर्फ नन और नर्स को मालूम है, मियाँ बीवी को मालूम है, घर के चंद अफराद को मालूम है, फिर भी उस वाक़े को, उस हादसे को अर्श अजीम के रब से, उसके इल्म से छुपाया जा सकता। अपने घर में भी बच्चियों को कत्ल ना करो, टॉर्चर मत करो। लड़कों के मुकाबले में लड़की के साथ कदम कदम पर बदसलूकी, नाइंसाफी मत करो। इस्लाम ने कतान इसकी कोई इजाज़त नहीं दी। कौमों के यहाँ ये हालात थे लड़कियों के बारे में, इस्लाम ने ऐसा मकाम व मर्तबा ख्वातीन इस्लाम को अता किया है, जो बच्चियां आज इस्लाम छोड़कर भाग रही हैं, मुस्लिम मुआशरे को हकारत से देख रही हैं, वो लिबरल हैं, दुनियादारों की बातों में आ गई हैं, उनकी जबान पर कम्युनिज्म जैसी बातें हैं, अल्फाज हैं, उनका अंदाज यहूदियों जैसा है। खबरदार, अगर वो मुस्लिम लड़कों को या मुस्लिम मुआशरे को या मुस्लिम घराने को छोड़कर भाग रही हैं तो वो अपना नुकसान कर रही हैं, दुनिया भी उनकी तबाह होगी और आखिरत भी बर्बाद होगी।
वहाँ उनको हमेशा ताने दिए जाएंगे, वहाँ उनके शौहर मख्तून नहीं होंगे, वहाँ उनके शौहरों के अलावा दूसरे भी उनकी इस्मतों से खेल सकते हैं, वहाँ उन पर तंज किया जाएगा, हो सकता है ज़रूरत पूरी कर होने के बाद उन्हें गला रेत कर ख़त्म कर दिया जाए, कदम कदम पर जिल्लत और रुसवाई उनका पीछा नहीं छोड़ेगी। और यहाँ होती तो यहाँ हर कदम पर उसे इज्जत दी जाती, यहाँ उसकी मगफिरत की दुआएँ होती, यहाँ हज और उम्रे में उसे शाना बशाना रखा जाता। इस्लाम ने क्या मकाम मर्तबा अता किया है। इन लड़कियों को कौन बताए कि इस्लाम भी वो वाहिद मजहब है कि माँ बनाया तो बेटों को उफ तक कहने की इजाज़त नहीं दी, उफ तक कहने की भी इजाज़त नहीं दी है। वो बेटी बनाया तो बाप और माँ को कहा मन आला जारियतैनी हत्ता तबलुगा जा यौमल क़ियामती अना वहुआ कहातैन। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया जो दो बच्चियों की नेक तरबियत करेगा, मुश्किल है, तकलीफ होती है, परेशानियां आती हैं, आजमाइशें आती हैं, मसाइल आते हैं, मगर देखो तो सही नबियों के इमाम, इमामों के इमाम, अव्वलीन व आखिरीन के इमाम साकी कौसर शाफिउल मुज़निबीन क्या फरमाते हैं। फरमाते हैं जो दो बच्चियों की नेक तरबियत कर ले, अच्छी जगह पर उनका निकाह कर दे, वो मेरे साथ कयामत के दिन इतना करीब रहेगा जैसे दो उंगलियां करीब करीब है। बाप बनाया, बेटी बनाया तो बाप और माँ को कितनी बड़ी बशारत दी, बहन बनाया तो विरासत से महरूम नहीं किया, हालांकि नानो नफका उनकी जिम्मेदारी नहीं थी, वो जहाँ भी जाएंगी उनके शौहरों की जिम्मेदारी होगी, मगर यहाँ उसके मायके में भी उसको विरासत से महरूम नहीं किया है। इस्लाम को लेकर मुस्लिम बच्चियों की मनफी तरीके से जहन साजी करने वाले अपने मजाहिब व अदियान का एक बार फिर मुतालिया करें और देखें कि कौन सा मजहब है जिसने इस्लाम की तरह बच्चियों को हुकूक अता किए हैं, समाज में हर तरह का हक अता किया है, बच्चियों को, बहनों को विरासत से महरूम नहीं किया, जहां रखा बीवी की शक्ल में घर की मलका बना दिया, घर की मुख्तार बना दिया, घर की मलका बनाकर रखा, शौहर पर हुकूक लाजिम कर दिए, तू जो मेयार का कपड़ा पहनेगा उसी मेयार का कपड़ा अपनी बीवी को पहना, जिस मेयार के घर में तू रहेगा उसी मेयार के घर में अपनी बीवी को रख, उसके साथ इज्जत इज्जत नफ्स का ख्याल रख, वला तुकब्बह उसको रुसवा मत कर, उसको अकेला मत छोड़, उसको जलील खार मत कर, उसके सामने उसके बाप और भाइयों को बुरा भला ना कह, उसे गाली ना दे। कितनी तालीम दी, अस्किनुहुन्न मिन हैथु सकंतुम मिन वुज्दिकुम, अपनी ताकत के मुताबिक तुम जिस मेयार के घर में रहते हो अपनी बीवी की इज्जत नफ्स का ख्याल रखो। मलका बनाकर रखा, सियासत से दूर किया, लन युफ्लिहा कौमुन वल्लू उम्रहुम इमरातन, वो कौम कभी कामयाब नहीं होगी जो अपनी अपनी ममलकत का जिम्मेदार किसी खातून को बना दे। इज्जत रखा, जैसे सीप का मोती समुंदर में महफूज होता है, इस्लाम ने औरतों की इस्मत और नामूस को महफूज कर दिया है। वज़ीर दाखला थे शाह सुल्तान सऊदी अरब के, वो हमेशा कहते थे मगरिब जो औरतों को रुझाने की बात कर रहा है, जो मगरिबी कल्चर है, मगरिबी तहजीब है, जो मुस्लिम ख़वातीन के हक में आवाज़ उठाते हैं और बड़े मजलूमाना तरीके से जाहिर करते हैं कि मुसलमानों ने औरतों को तंग और तारीक मकान में कैद करके उनके साथ जुल्म किया है, शाह सुल्तान कहते थे हकीकत यह है कि इस तरह से वो औरतों की आज़ादी नहीं चाहते बल्कि मुस्लिम औरतों तक पहुंचने की खुद आज़ादी चाहते हैं। उनको ये बात गिरा गुजरती है कि दुनिया की सारी औरतें तो बाजार में रहें, सड़कों पर रहें, दुकानों में रहें और मुस्लिम कौम की औरतें घरों में महफूज रहें, इसलिए वो अपनी ज़बान से मुस्लिम औरतों की हिमायत में बात करके असल में मुस्लिम ख़वातीन के साथ अच्छा सलूक नहीं चाहते, वो तो खुद को औरतों तक पहुँचने की आज़ादी दिलाना चाहते हैं। लिहाजा आज़ादी निस्वा के नाम पर उठने वाली तमाम तहरीकें, उनके पीछे हमेशा ये मकसद होता है कि मुस्लिम ख़वातीन की इस्मत और नामूस महफूज ना रह सके। देखिए अमल में भी महज औरत है, इस वजह से अल्लाह ने पीछे नहीं किया कि जिंसी एतबार से ये फीमेल है तो जन्नत से दूर रहे, फरमाया
ومن يعمل من الصالحات من ذكر او انثى وهو مؤمن, جو بھی میل فی میل مذکر مؤنث نیک کام کرے, جو بھی چاہے اس میں ایک مرد و زن نیک کام کرے, ومن يعمل من الصالحات من ذكر او انثى وهو مؤمن, ایمان کی سلامتی کے ساتھ, فاولئک يدخلون الجنه ولا يظلمون نقيرا, تو یہ سارے لوگ جنت میں داخل ہوں گے اور ان کے ساتھ رتی برابر بھی دھاگے برابر بھی ظلم نہیں کیا جائے گا, ذرہ برابر ظلم نہیں ہوگا. اللہ نے دیکھیے آدم اور حوا نے غلطی کی تھی تو حوا کو محروم کر کے آدم اکیلے دعا نہیں کیے, ہمیشہ سے نیکی میں مرد و زن ساتھ میں رہے. مسلمانوں نے اگر اس مسئلے کو سمجھ لیا ہوتا, خواتین اسلام کو مساجد سے, عیدگاہ سے, مذہبی تعلیم و تربیت سے اگر مسلمانوں نے دور نہیں کیا ہوتا تو آج مسلم خواتین اتنی بڑی تعداد میں مرتد نہیں ہوتی. اسلام کا نام خراب نہیں کرتی, مسلمانوں کا نام خراب نہیں کرتی, غیور مردوں کے سر مارے شرم کے جھکانے نہیں پڑتے, اسلامی تہذیب و کلچر بدنام نہیں ہوتا اگر مسلمانوں نے 1400 سال پہلے اسلام نے عورتوں کو جو مقام و مرتبہ عطا کیا تھا مسلمانوں نے وہ مقام و مرتبہ عطا کیا ہوتا. دروازے بند کر دیے, مسجدوں کے دروازے, عیدگاہوں کے دروازے, درس و تدریس اور تعلیم و تعلم کے دروازے عورتوں پر بند کیے تو یہ مزارات کی نظر ہو گئیں, یہ خانقاہوں کی نظر ہو گئیں, اپنی جنسی تسکین کے لیے مختلف اڈے تلاش کرنے لگیں, کیونکہ آسمانی شریعت کے مطابق ان کی فطرت کی تسکین نہیں کی گئی, ان کو وہ تعلیم نہیں دی گئی جو اللہ رب العالمین کو مقصود تھی. مذہبی تعلیم و تعلم کے دروازے ان پر بند کر دیے گئے. دیکھو اللہ رب العالمین نے آدم علیہ السلام کا ذکر کیا تو حوا کا بھی ذکر کیا, فرمایا غلطی دونوں سے ہوئی تھی, انسان دونوں تھے تو دونوں نے ایک ساتھ کہا, ایک ساتھ کہا عبادت کریں گے تو ساتھ میں کریں گے, ہاں پردے کے آڑ میں کریں گے, آگے پیچھے پردے کے پیچھے رہ سکتی ہیں, ایک ہال میں ہو سکتی ہیں, مگر عورتوں کی کسی عبادت سے, مردوں کی کسی عبادت سے عورتوں کو محروم کرنے کا حق اللہ نے کسی کو نہیں دیا. لا تمنعوا اماء اللہ مساجد اللہ, اللہ کی بندیوں کو اللہ کی مسجدوں سے مت روکو. اللہ کے نبی علیہ السلام نے صاف بیان کر دیا. تو آدم اور حوا نے دونوں ایک ساتھ کہا, ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين, ہمارے رب ہم نے اپنے آپ پر ظلم کیا, تو نے جس درخت سے منع کیا تھا ہم انہیں اس کو کھا لیا ہے, اور تو نے اگر ہماری بخشش نہیں کی تو ہم خسارہ اٹھانے والوں میں ہو جائیں. ساتھ میں غلطی کی تھی, ساتھ میں توبہ کی, الگ نہیں تھے. تو ایک سب سے اہم چیز کیا ہے کہ اسلام نے جو مقام و مرتبہ عطا کیا ہے کسی اور مذہب نے خواتین کو وہ مقام و مرتبہ عطا نہیں کیا. یہ الگ بات ہے کہ مسلمانوں کی ایک خاصی تعداد اسلام پر عمل نہ کرے اور ان کے عمل نہ کرنے کی وجہ سے لوگ پورے مذہب کو بدنام کریں, اسلام کو نہ دیکھیں. ہر زمانے میں 20% ایسے انسان ہوا کرتے ہیں جو کسی مذہب کو کتابوں میں تلاش کر کے قبول کریں, 80% انسان ہمیشہ ایسے ہوتے ہیں جو مذہب کے لوگوں کو دیکھ کر مذہب کو جاننا چاہتے ہیں. وہ جب کسی سے معاملات کرتے ہیں, کسی کو سڑک پر دیکھتے ہیں تو وہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ ان کا مذہب کیا کہہ رہا ہے, یہ بات چیت کیسے کر رہے ہیں. کسی انسان کو دیکھ کر اس کے مذہب کو پہچاننے والے ہر زمانے میں 80% سے زیادہ رہتے ہیں. وہ چنندہ شاذ و نادر خال خال کچھ لوگ ہوتے ہیں جو تعلیم کے ذریعے, کتابوں کے ذریعے کسی مذہب میں دلچسپی کا مظاہرہ کرتے ہیں اور مذہب قبول کرتے ہیں. اس لیے مسلم خواتین کو, مسلم مردوں کو اسلام کا صحیح تعارف کرانے کے لیے انہی باتوں پر عمل کرنا ضروری ہے جو عرش والے نے اور فرش کے امام محمد عربی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے طور طریقے بتا دیے ہیں. اسلام کی صحیح شکل پیش کریں, یہ وقت کی سب سے اہم ضرورت ہے. میرے بھائیو تربیت کیوں ضروری ہے, تربیت عورتوں کی کیوں ضروری ہے, کیونکہ کسی بھی معاشرے کی اصلاح عورتوں کی اصلاح پر منحصر ہے, مردوں سے زیادہ عورتوں کی اصلاح ضروری ہے. دیکھیے اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا, الدنیا کلها متاع, الدنیا کلها متاع وخیر متاع الدنیا المرأة الصالحة, دنیا پوری کی پوری فائدے کی چیز ہے مگر دنیا کا سب سے بڑا بینیفٹ کہ آپ کو بیوی نیک مل جائے, زوجۃ صالحہ تعینہ علی امور الدنیا والآخرہ. حضرت علی نے فرمایا کامیابی کی ایک دلیل یہ ہے کہ کسی کی بیوی نیک ہو, تعینہ علی امور الدنیا والآخرہ,
कि उसको दुनिया के मामलात में भी गुनाहों से रोके। मैं भूखी तो रह जाऊंगी, सूद का माल नहीं खाऊंगी, हराम नहीं खा सकती, वरना मैं मैके चले जाऊंगी। उसको रोके, फजर में जब ये सोता रहे तो उसको पानी का छींटा देकर उठाए, जाओ नमाज पढ़ो, बेटे को भी साथ लेकर जाओ। हरामकारी से, हरामखोरी से अपने शौहर को महफूज करे, आखिरत के मामलात पर, दुनिया के मामलात पर अपने शौहर की मदद करे। अल्लाह के नबी ने फरमाया, जिनके कलाम ने सारे फलसफियों को और उनके फलसफों को पीछे कर दिया, आपने फरमाया दुनिया का सबसे बड़ा फायदा यह है कि किसी शौहर की बीवी नेक नेक खातून हो, उसको सब कुछ मिल गया, दुनिया भी मिल गई, आखिरत भी मिल गई। तो मेरे भाइयों, औरतों की इस्लाह पर समाज की इस्लाह मबनी है। माँ जब मरियम होंगी तो बेटा ईसा होगा, माँ हाजरा होगी तो बेटा इस्माइल होगा, माँ सालिहा होगी तो बेटा अब्दुर्रहमान रबीअतुर राय बनेंगे। शेख इब्न हजर रहमहुल्ला ने फरमाया था, अल इल्म फी सगरी कन नक्श फिल हजर, बचपन की तालीम पत्थर के लकीर की मानिंद है। माँ की गोद से बच्चे ने जो सीखा है वो मरने तक भूल सकता नहीं। माँ की गोद अगर जाहिल है तो बच्चों को जहालत सिखाएगी, माँ की गोद ही अगर बातिल और फसाद का शिकार है, बुतलान का शिकार है, तो वहाँ से हक की कोई उम्मीद नहीं है। इसीलिए कामयाब हो गए वो लोग जिनकी बीवियों की गोद, उनके अफकार, उनकी तबीयतें नेक थी, उनके यहाँ बच्चे नेक पैदा हुए। अल्लाह ने मिसाल दी है ख्वातीन के बारे में, मैं अर्ज़ करूँगा। तो मेरे भाइयों, एक बड़ी अहम बात यह कि समाज की इस्लाह के लिए औरतों की इस्लाह ज़रूरी है, इसलिए औरतों की तरबियत के दरवाज़े खोलने ज़रूरी हैं, असबाब वसायल मुहैया करने ज़रूरी हैं, ख़ास उनके इंतज़ाम ज़रूरी हैं मर्दों के मुकाबले में, ज़्यादा वो ज़रूरतमंद हैं। इसी तरह से देखिए, औरतों की तादाद दिन ब दिन बढ़ रही है। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने अनस बिन मालिक रदी अल्लाहु अन्हु से रवायत नक़ल की है, रसूल अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन मिन अशराति साअ अन युरफअ अल इल्म व यज़हर अल जहल व यफशु अज़्ज़िना व यशरब अल खम्र व यज़हब अर रिजाल व तबक़ा अन निसा हत्ता यकून लि 50 इमरातिन क़य्यम वाहिद। क़यामत की निशानियों में से एक निशानी यह है कि इल्म उठा लिया जाएगा, जहालत आम होगी, आदमी जहालत के बाद भी फतवे देगा। वयफशु ज़िना, ज़िना के वसायल आम होंगे, वयशरब अल खम्र, नशे की चीजें आम होगी, वयज़हब अर रिजाल, मर्दों की तादाद कयामत जैसे जैसे करीब आएगी मर्दों की तादाद कम होगी, वतबक़ा निसा औरतों की तादाद बढ़ जाएगी। कितनी बढ़ेगी? हत्ता यकून लि 50 इमरातिन क़य्यम वाहिद, ऐसे कि 50-50 औरतों का एक ही मर्द कफील रह जाएगा। अम्मा बेवा हो गई थी, दो बेटे थे, एक माजूर हो गया, एक सही सलामत था। अम्मा भी हैं घर में, दो बहनें भी हैं, दोनों की शादी हुई थी, एक को तलाक हो गई, एक बेवा हो गई, दो दो बच्चियां लेकर घर में आ गई। अम्मा भी हैं, दो बहनें भी हैं, बहनों की दो दो बेटियां भी हैं, इसकी अपनी बीवी भी है और इसकी अपनी दो चार बच्चियाँ भी हैं। एक आदमी और उसकी किफालत के मातहत 50-50 औरतें होंगी, जाहिर है मर्दों के मुकाबले में औरतों की शरह पैदाइश बढ़ेगी, तो उनके इंतजाम भी बड़े करने पड़ेंगे, उनका ख्याल भी ज्यादा रखना पड़ेगा, उनकी फिक्र ज्यादा करनी पड़ेगी। इसलिए भी तरबियत जरूरी है कि मर्दों के मुकाबले में औरतों की तादाद जहन्नम में ज्यादा होगी। इमाम बुखारी और दीगर मुहद्दिसीन ने अबू सईद खुदरी रदी अल्लाहु अन्हु से रवायत नकल की है, रसूल अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, या माशर निसा, या माशर निसा تصدقنا فإن أريتكن أكثر أهل النار قلنا وبما يا رسول الله قال تكفرن اللعن وتكثرن اللعن وتكفرن العشير। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने औरतों से ईद के दिन खिताब किया, ईद के दिन खिताब किया आपने औरतों से और क्या कहा, अरे औरतों की जमात ज्यादा से ज्यादा सदका करो क्योंकि मैंने तुम्हारी अक्सरियत जहन्नम में देखी है। साहबियात ने पूछा क्यों, वजह क्या है? आपने फरमाया, तुकफिर न लान व तकफुर न लाशीर, तुम बहुत ज्यादा लानो तान करती हो, जरा सी तकलीफ पहुंची अपनी पूरी तकदीर को बदनाम कर दिया, अपनी किस्मत को दोष देने लगी, बच्चे ने जरा सी गलती कर दी बुरी बुरी गालियां देने लगी, लानो तान करने लगी, लड़ने के लिए हमेशा तैयार,
मामूली मामूली बातों पर लानो तान करने के लिए तैयार, अपने शौहर की नाशुकरी करती हो। जिस नौजवान ने अपनी पूरी जिंदगी जवानी तुम्हारे नाम कर दिया है, सुबह से शाम तक मेहनत करता है, जुस्तजू करता है, जो काम उसके बस का नहीं है उससे ज्यादा काम करता है, वो अपने घर आकर सुकून चाहता है, बजाय उसको सुकून देने के तुम शिकवे शिकायत करती हो। तुकसिरन लान व तकफुरन आशीर, इस वजह से मैंने तुम्हारी अक्सरियत जहन्नम में देखी है। और जिनकी अक्सरियत जहन्नम में होगी तो उनकी तरबियत भी मर्दों से ज्यादा करने की जरूरत पड़ेगी। इसी तरह से मेरे भाइयों, मैं दो चार बातें और अर्ज करूंगा कि अगर तरबियत अच्छी होगी तो औरतें कैसी होंगी? सिर्फ बुरी नहीं होती, सारे मर्द बुरे नहीं होते और सारी औरतें भी बुरी नहीं होती। तारीख इस्लाम उठाकर देखें, औरतों ने जो जो रोल अदा किए हैं, बाज मकामात पर मर्द उससे महरूम रह गए। देखिए, इमाम अहमद बिन हम्बल रहमहुल्लाह ने हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा से रवायत नकल की, फरमाते हैं, खत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिल अर्द अरबअत खुतूत, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने ज़मीन में चार लकीरें खींची और आपने फरमाया, अफ़ज़लु निसाई अहलिल जन्ना, जन्नत की औरतों में सबसे अफजल तरीन औरतें ये चार हैं, खदीजा बिन्त खुवैलद, फातिमा बिन्त मुहम्मद, आसिया बिन्त मुज़ाहिम, इमरातु फिरऊन। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आयशा की फजीलत औरतों पर ऐसी है जैसे शोरबे वाले सालन की फजीलत दूसरे खानों पर। मरियम बिन्त इमरान, चार औरतों की बात आपने कही। खदीजा क्यों आपने तारीफ की? देखिए, इमाम मुस्लिम रहमहुल्लाह ने हजरत आयशा रदी अल्लाहु अन्हा से रवायत नकल की है, फरमाती हैं, माग़िरतु लिन्नबी अला इमरातिन मिन निसाए माग़िरतु अला खदीजा लिकत्तति ज़िक्रिही इय्याहा वमा रअयतुहा क़त्त। हजरत आयशा फरमाती हैं, मुझे नबी अलैहिस्सलाम की बीवियों में सबसे ज्यादा रश्क अगर किसी औरत पर आता था तो खदीजा पर आता था। क्यों? इसलिए कि अल्लाह के नबी हमेशा खदीजा को याद करते थे, हमेशा खदीजा को याद करते थे। खदीजा बिन्त खुवैलद की वफात के 3 साल बाद हजरत आयशा से आपका निकाह हुआ था। भगवान थे वो नबी की इज्जत पर राजी करने वालों, नबी की इस्मत पर अंगुष्ट बदंदा करने वालों, उंगली उठाने वालों, सुन लो, अगर नबी ये मोहतरम को आसमान के रब ने आयशा से इजाजत करने की आयशा से निकाह की इजाजत दी थी, जैनब से निकाह की इजाजत दी थी, तो सुन लो, मोहम्मद तो वो नबी थे जिन्होंने भरी जवानी में 25 साल के जवान थे और 40 साल की बेवा खातून से निकाह किया था। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस पहलू को नजरअंदाज क्यों करते हो? वही खदीजा थी, जब आप नबी हुए तो सबसे पहले ईमान ले आई, आपका इनकार नहीं किया, बल्कि ईमान ही नहीं लाई, कदम कदम पर आपका हौसला बढ़ाती रही। كلا ابشر والله ما يخزيك الله ابدا انك لتصل الرحم وتحمل الكلا وتعين على نوائب الحق وتصدق الحديث وتكسب المعدومه وتقري الضيف। आपको अल्लाह रुसवा नहीं करेगा, आप रिश्तों को जोड़ते हैं, लोगों का बोझ उठाते हैं, लोगों की मदद करते हैं, कमाकर मजदूरों को मोहताजों को खिलाते हैं। आप कोई किसी पर जुल्म कर रहा होता है तो आप तमाशाई नहीं बने रहते, जालिम का हाथ पकड़ते हैं, मजलूम की मदद करते हैं, हक की नियाबत करने वालों का ताउन करते हैं, और मेहमानों के मेहमान नवाज हैं। अल्लाह ऐसे इंसानों को रुसवा नहीं करता। एक खातून ने नबूवत के इब्तदाई मरहले में अपने शौहर का हौसला बढ़ाया, इतना ही नहीं, तसल्ली के अल्फाज कहने के बाद अपने चचाजाद भाई वरका बिन नौफल के पास ले गईं और उन्हें सारी बात बताई, और वरका बिन नौफल ने भी कहा, हादा हुवा नामूस अल्लज़ी काना यती बिमूसा, ये तो वही नामूस है, यही फरिश्ता है जो किसी ज़माने में मूसा के पास भी आता था। तुम ज़रूर अल्लाह के पैगंबर हो, और अगर मैं जिंदा रहा, या लैतनी लैन हयतु, ऐ काश कि मैं जिंदा रहूँगा उस वक्त जब तुम्हारी कौम तुम्हें अपने शहर से निकाल देगी, लअंसुरन्नका नसरन मुअज़्ज़रा, तो उस ज़ईफ वरका बिन नौफल खदीजा के चचाजाद भाई ने कहा था, लअंसुरन्नका नसरन मुअज़्ज़रा, तो मैं अपने जानो माल से मोहम्मद तुम्हारी मदद करके रहूंगा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फातिमा को देखिए, फातिमा बिनत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम,
आपने हज़रत अली से निकाह किया तो आपने हज़रत फ़ातिमा से कहा, मैं अपने ख़ानदान के सबसे अच्छे मर्द से तुम्हारा निकाह कर रहा हूँ। आपने एक चादर, एक चारपाई और दो चादरें जिसमें खजूर के पत्ते भरे हुए थे और एक मशकीज़ा और दो मटके आपने हज़रत फ़ातिमा को निकाह के वक्त दिए, और हज़रत अली की हतमी ज़रा थी, उन्होंने वो फ़रोख्त कर दिया। उस्मान इब्न अफ़ान ने ख़रीद लिया 480 दिरहम में, और फिर हज़रत अली ने उससे खुशबू और भेड़िए की खाल और यमन की चादर ख़रीद कर तोहफ़े में हज़रत फ़ातिमा को दिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी कुछ लवाजमात फ़ातिमा को दिए, और हज़रत अली रदियल्लाहु अन्हु ने भी अपनी खुशी से निकाह के दिन अता किया, मेहर भी दिए। मालूम यह हुआ, फ़ातिमा तो निकाह के ब्याह के चली गईं, मगर हज़रत अली बहुत मालदार नहीं थे, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही की निगरानी में पले बड़े थे। हज़रत अली रदी अल्लाहु अन्हु फ़ातिमा चक्की पीसा करती थी, फ़ातिमा हाथ शल हो गए थे। एक दिन आई, पूछा अल्लाह के नबी अलैहि सलाम, मुझे भी जैसे आप और लोगों को ग़ुलाम दे रहे हैं, मुझे भी ग़ुलाम लौंडी खिदमत के लिए देते। आपने फरमाया, बदर के कैदी तुमसे ज़्यादा मुस्तहिक है, क्या मैं तुम्हें इससे बेहतर ना दूँ? देखो फ़ातिमा, 33 मरतबा सुभान अल्लाह, 33 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह और 34 बार अल्लाह अकबर पढ़ लो, दुनिया वमा फीहा से बेहतर है। अपनी बेटी को मुहम्मद अरबी आखिरत देना चाहते हैं और बेटी से कहते हैं, मेरी बच्ची तू ये पसंद नहीं करती कि अल्लाह तुझे जन्नत की औरतों का सरदार बना दे? हम मुस्लिम औरतों से कहना चाहते हैं, ख़वातीन इस्लाम से कहना चाहते हैं, मोमिना माओ और बहनों की तारीख का मुताला करें, खदीजा बिनते खुवैलद की जिंदगी को पढ़े, फातिमा बिनते मोहम्मद को पढ़े, फिरौन की बीवी आसिया बिनत मुज़ाहिम को पढ़े, मरियम बिनते इमरान को पढ़ लें, जिन्होंने अपनी इस्मत की हिफाजत की, अल्लाह ने उनकी तारीफ की। आसिया को पढ़ लें, जो इस्तकामत का पहाड़ फिरौन के सामने बनी रही। सुमैया बिनत खयात को पढ़े, जो अबू जहल के सामने हक बात पर डटी रही। वो उस खंसा की जिंदगी को पढ़े, जिन्होंने कादसिया के मैदान में कहा, अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अक्रमनी बिशहादतिहिम, ए अल्लाह तेरी तारीफ है कि तूने मुझे चार जवान शहीद बेटों की मां का दर्जा दिया। उस बनु दीनहारिया का पढ़े, ओहद के मैदान में भाग रही थी, किसी ने कहा तेरे भाई की वफात हो गई, शहीद हो गए। कहा अल्लाह के रसूल कैसे हैं? कहने लगे अल्लाह के नबी ठीक हैं। फिर किसी ने कहा तेरे अब्बा शहीद हो गए। कहा रसूल कैसे हैं? कहा रसूल तो ठीक हैं। फिर दौड़ने लगी, कहा तेरा बेटा भी शहीद हो गया। कहा अल्लाह के रसूल कैसे हैं? कहा रसूल तो ठीक हैं। फिर खबर आई कि तुम्हारा शौहर भी शहीद हो गया, तो उस औरत ने कहा, कुल मुसीबतिन बाद कजलल, अगर मेरे रसूल सही हैं, आफियत से हैं, तो सारी मुसीबतें हैच हैं। उस हाजरा को पढ़ें, मरियम अलैहिस्सलाम और हाजरा को पढ़ें। हाजरा को इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने नन्हे से बच्चे के साथ एक ऐसी जगह पर छोड़ दिया जहां ना कोई पानी का की सबील थी और ना कोई दरख्त पौधा था। हाजरा परेशान थी, दौड़ी, या इब्राहिम इला मन तत्रुकुना, इब्राहिम किसके भरोसे छोड़कर जा रहे हो? बिहद अलवादी लई सफी ही शई उन वाला एंस, जहाँ ना कोई चीज़ है ना कोई इंसान है, किसके भरोसे छोड़ रहे हो? तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम से हज़रत हाजरा ने कहा, अल्लाहु अमरक बिहादा, क्या अल्लाह ने आपको ये हुक्म दिया है? इब्राहिम ने कहा नाम, इशारे का नाम। जैसे ही सुना कि मेरे शौहर को, मेरे खाविंद को अल्लाह ने ये हुक्म दिया है, तो हज़रत हाजरा ने कहा, इदन लन युज़य्यअन अल्लाह, इदन लन युज़य्यअन अल्लाह, अल्लाह ने अगर हुक्म दिया है तो अल्लाह हमको जलील और जाए नहीं कर सकता। देखो ये अदा इतनी पसंद आई हाजरा की, अल्लाह ने हजरत हाजरा की उस दौड़ को कयामत तक बाकी रहने वाली सई बैन सफा वल मरवा में शामिल कर दिया, मनासी के हज में शामिल फरमा दिया। तो औरतें सब खराब हैं ऐसा नहीं है, औरतों ने बड़े बड़े महारत और बहादुरी और शुजात के बड़े बड़े कारनामे अंजाम दिए हैं। तो जो मुस्लिम लड़कियां इस्लाम को छोड़कर भाग रही हैं, हमें उनसे कोई शिकवा नहीं है, उन्हें जहां अच्छा लगता है वो वहां चली जाएं, मगर याद रखें वो अपनी दुनिया और आखरत तबाह कर रही हैं। हो सकता है कि जन्नत उनकी तकदीर का हिस्सा ना हो, मगर हमें उनसे शिकायत है जो मुस्लिम मुआशरे में रहकर अपने शौहरों से शिकायत करती हैं, अपनी तकदीर का शिकवा करती हैं, और वो इर्तिदाद व इल्हाद की कगार पर पहुँच चुकी हैं।
अगर उन्हें कोई दुनिया का लालच दे तो अपने शौहर को जो कई बच्चों का बाप है उसे छोड़ सकती हैं, बेपर्दगी करती हैं, बेहिजाबी करती हैं, तालीम के नाम पर इस्लामी गैरत को जिन्होंने खत्म कर दिया है। मेरे भाइयों, मैं चंद बातें आखिर में अर्ज करूंगा। आज जरूरत है इस बात की कि हम ख्वातीन इस्लाम के लिए मजहबी दरवाजे खोल दें तमाम मसलक से, बगैर किसी बिला तफरीक मसलक व मिल्लत, तमाम मुसलमानों को इस बात में होश के नाखून लेने की जरूरत है कि अपने ख्वातीन के लिए मजहब के दरवाजे खोल दें। उम्मे आतिया फरमाती हैं, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने हमें कहा कि अमराना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन नुखरिज अल हुज्जा व दबात अल खुदूर फयशदना दावत अल मुस्लिमीन, के औरतें ईद के लिए आएं। हजरत उम्मे आतिया फरमा रही हैं यहाँ तक कि हायजा औरतों को भी आपने हुक्म दिया। हमने पूछा हायजा औरतें भी? आपने फरमाया हाँ। फतअतज़िलु अन मुसल्लाहुन, नमाज पढ़ने वाली औरतों से वो अलग बैठेंगी, एक तरफ बैठेंगी, नमाज नहीं पढ़ेंगी। फयशद न जमात अल मुस्लिमीन व दावतहुम, मगर मुसलमानों की जमात और उनकी दुआ में शरीक तो हो सकेंगी। इसीलिए औरतों को भी लाने का हुक्म दिया, जुमा में भी मना करने से मना किया। कोई किसी मर्द को इख्तियार नहीं है कि अगर उसकी औरत नमाज मस्जिद में जाकर पूरे हिजाब के साथ पढ़ना चाहती है, खुतबा सुनना चाहती है, कसम रब्बे जुल जलाल की, किसी मोमिन मर्द को उसको रोकने का हक नहीं है। ईदगाह से नहीं रोकिए, तालीम के नाम पर इल्हाद और इर्तिदाद वाली मखलूत तालीम ना दिलवाइए। देखिए कुछ फ़ोटो और वीडियोस आ रहे हैं कि मुस्लिम लड़कियां नकाब में गैर मुस्लिम मर्दों के साथ सिगरेट नोशी करती हैं कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटियों में। मुस्लिम लड़कियां क्यों? इसलिए कि उनके घरों से उनकी तरबियत और निगरानी नहीं है। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रदी अल्लाह अन्हुमा से रवायत नकल की, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया ला तुसाफिरिल मरअतु इल्ला मा दी महरम, कोई औरत अकेले सफ़र ना करे बगैर महरम के। वला यदखुलु रजुलुन अलैहा इल्ला व माहु महरम, कोई मर्द किसी खातून के साथ अकेले में कहीं ना मिले, मगर शर्त यह है कि उस खातून का महरम वहाँ होना चाहिए, अकेले ना मिले। एक साहबी ने कहा अल्लाह के नबी वो सुन लें, मेरी माएँ बहनें सुन लें, मेरे नौजवान साथी सुन लें। अल्लाह के नबी से साहबी ने पूछा या रसूल अल्लाह, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उरीदु अन अखरुज फी जैशिन कदा वकदा, मैं फलां फलां लश्कर में जाना चाहता हूँ जिहाद के लिए, वलाकिन तुरीदु इमराती अलहज, मेरी बीवी हज का इरादा की है तो मैं क्या करूँ? तो आपने फरमाया उखरुज माहा, अपनी बीवी के साथ हज पर जा। जिहाद से मना कर दिया आपने और शौहर को अपनी बीवी के साथ हज पर जाने की तलकीन की ताकि वो अकेले ना जाए और फितने में मुब्तला ना हो। एक औरत अगर किसी फितने में मुब्तला हो रही है, एक ख़ानदान फितने में मुब्तला हो रहा है, क्योंकि एक मियाँ बीवी के जोड़े से एक घराना है, कई घरानों से एक समाज और माशरा और बस्ती है। तो एक दौर अगर, एक औरत अगर ख़राब हो रही है, एक पूरा दौर ख़राब हो रहा है। मेरे भाइयों, औरतों की तरबियत बहुत ज़रूरी है, वरना ये साहिरा बनेंगी, जादूगर जादू सीखेंगी सिखाएंगी, नाहिया बनेंगी, नौहा और मातम करेंगी, कासियातुन आरियातुन माइलातुन मुमीलात में शामिल होंगी, कपड़ा पहनकर नंगी नज़र आएंगी, मर्दों को अपनी तरफ मायल करेंगी, खुद भी मर्दों की तरफ मायल होंगी, और ये लाना बनेंगी, लानो तान करेंगी, और ये वासिमा वल मुस्तौशिमा बनेंगी, दाग लगाने वाले और गोदने वाली औरतें बनेंगी, मुतरज्जिला ये होंगी तो औरतें, मगर मर्दों जैसी जीनत और ज़ेब व ज़ीनत इख्तियार कर लेंगी। अल्लाह रब्बुल आलमीन इन सब का कसूरवार हमें ठहराएगा। इसलिए समाज के हर घर, हर फर्द, हर ख़ानदान, हर कबीले, हर अज़्व और हर हिस्से की जिम्मेदारी है कि वो अपने मातहत आने वाली लड़कियों के हिजाब का ख्याल रखे, उनके लिए मजहबी तालीमात का ख्याल रखे और औरतों के साथ जुल्म ना करें। औरतों पर जब जुल्म होता है, उनके निकाह में ताखीर होती है, लड़कियों के निकाह में ताखीर ना करें। लड़कियाँ जैसे ही बड़ी हो जाएँ, हज़रत फ़ातिमा 15 साल और 5 महीने की थी तो अल्लाह के नबी ने निकाह कर दिया। हज़रत आयशा औरतों को पकड़ पकड़ कर निकाह करा रही हैं। कुरान में अल्लाह कह रहा है वान के हुलायामा मिनकुम वस्सालिहीन मिन इबादिकुम व इमाइकुम, अपने जवान लड़कों और लड़कियों का निकाह जल्दी कराओ। निकाह में ताखीर करोगे वो कहीं और भाग जाएंगी। निकाह में ताखीर मत करो और अपने मुआशरे में उन पर जुल्म मत करो। उनको तलाक की बार बार धमकियाँ मत दो। उनकी इज्जत से मत खेलो। इज्जत नफ्स को रुसवा मत करो। अल्लाह रब्बुल आलमीन दीन की सही फहम अता फरमाए। हर शर से मुस्लिम समाज की हिफाजत फरमाए, मुस्लिम घरानों की हिफाजत फरमाए। रब्बुल आलमीन नस्ल नौ को
जवां मर्दी, ताकत, कुव्वत, हौसला अता फरमा। रब्बुल आलमीन, आज तक दिन के उजाले में, रात की तारीकी में हमने अगर कोई एक नेकी की हो जो तुझे पसंद आ गई हो तो बारे इलाहा हमें मनहज किताबो सुन्नत पर ज़िंदगी अता फरमा, और हमारे साथ साथ हमारे बच्चों और हमारी ज़ुर्रियात को भी किताबो सुन्नत के सही मनहज पर ज़िंदगी और ख़ात्मा नसीब फरमा। आमीन। अकुल क़ौली हाज़ा व अस्तग़फिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन फ़स्तग़फिरूह इन्नहु हुवल ग़फूरुर रहीम। الحمد لله على إحسانه وشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأتباعه أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والكفرة والفجرة وجميع أعداء الإسلام واليهود والنصارى والزنادقة والروافض والمشركين اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم آمين عباد الله رحم ورحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأعز وأجل وأهم وأكبر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.